और अपने लिए एक अच्छा सा काम ढूंढ लूंगी। फिर मुझे कभी भी भूखा नहीं रहना पड़ेगा। नन्ही सी चिड़िया के मुंह से इतनी प्यारी बात सुनकर परी माँ बहुत खुश हो जाती हैं। देखो बेटा, अब तुम अकेली नहीं हो। जब भी तुम्हारे ऊपर कोई भी संकट हो, तुम इस जादुई कटोरे से कहना, ये तुम्हारी बात मुझ तक पहुंचा देगा और मैं तुम्हारी मदद के लिए अवश्य आऊंगी। अब मेरा जाने का समय हो गया है बेटा। दिन निकलने वाला है और हम परियां दिन की रोशनी में धरती पर नहीं रुक सकती। तुम अपना ध्यान रखना बेटा। इतना कहकर परी अपनी छड़ी घुमाकर गायब हो जाती है। दिशा चिड़िया परी से मिलकर बहुत खुश होती है और उनके बताए अनुसार खुशी खुशी अपना जीवन बिताने लगती है।